पीस मोबाइल रिपेयरिंग 2025। हैप्पी न्यू ईयर ऑल फ्रेंड और दोस्तों। आज बहुत खुशी की बात है, 2025 नया साल आ गया और हम अभी दुकान पे हैं और कस्टमर ना होने के कारण मैं सोचा थोड़ा ब्लॉग बना दूँ और कुछ मस्ती करते हुए आप सुनिए कुछ नए अंदाज में गाने।